हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू यूपी 32 एडी ग्रुप। आज जो अगले कंटेंट देखने वाले हैं उसमें यामाहा R15 और एक ट्रैक्टर के बीच में टक करेंगे। तो जो यामाहा का वेट है कितना है? 140 kg भी आप मान लो, और राइडर के साथ अराउंड 160 kg हो जाएगा। बट ट्रैक्टर का जो वेट है आई थिंक 1800 kg। जो ट्रॉली है उसका वेट आई थिंक 500 kg, तो अप्रॉक्स 22 kg का बने, 22-23 kg। तो क्या ये 150 सीसी गाड़ी जिसमें आई थिंक 17 bhp पावर और 15 न्यूटन मीटर टॉर्क है, क्या वो 2300 kg की ट्रैक्टर को घसीट सकती है? विद ट्रॉली है, ओके। और वीडियो बिल्कुल अनबायस्ड होगी, कोई चीटिंग नहीं है, हर एंगल से आपको शॉट्स दिखाएंगे। तो ये देखने के लिए आप अगली क्लिप देखिए, और यस, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बिकॉज ऐसे कंटेंट और आते रहेंगे। देखिए मज़ेदार होगी। अच्छा, बुलेट 500 आगे से ले लेना। रोक दो रोक दो रोक दो रोक दो रोक दो, भैया ब्रेक लगा दिए, ब्रेक लगा दिए, ब्रेक। बस करो हो गया।